सामान्य खांसी। नुस्खे: 2 बूंद लहसुन का रस शहद में मिलाकर बच्चे को दिन में 3 बार चटाने से खांसी में बहुत आराम मिलता है। 1 चम्मच गेहूं के चोकर में जरा सा सेंधा नमक मिलाकर 1 कप पानी में पकाएं। जब पानी चौथाई कप रह जाए तो बच्चे को पिला दें। 2 काली मिर्च का चूर्ण शहद से चटाना चाहिए। 1 ग्राम छोटी पीपल का महीन चूर्ण शहद में मिलाकर दिन भर में 3-4 बार चटाएं। 10 ग्राम फूला सुहागा में 10 ग्राम शहद मिलाएं। इसे एक शीशी में भर लें। दिन भर में 4 बार बच्चे को चटाएं। 5 ग्राम मुलहठी का चूर्ण शहद से खिलाएं। आधा चम्मच हल्दी को थोड़े से दूध में घोलकर सुबह शाम देने से खांसी चली जाती है। आधा चम्मच अदरक के रस में शहद मिलाकर बच्चे को दें। थोड़े से अजवाइन का चूर्ण शहद के साथ चटाएं। अनार के पेड़ की छाल बच्चे को चूसने के लिए दें। यह खांसी के लिए बहुत लाभकारी माना गया है।